यावेळी रहीमच्या बहिणीची एका तरुणाने छेड काढली याचा जाब विचारणाऱ्या रहीमला पाच ते सात जणांच्या टोळीने बेदम मारहाण केली आहे या मारहाणीत रहीमच्या डोक्याला हाताला गंभीर दुखापत झाली असून मध्यवर्ती रुग्णालयात त्याला उपचार सुरू आहेत आता या प्रकरणी हिल लाईन पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आला असून आरोपींचा शोध पोलीस घेत मेरा नाम रहीम अब्दुल्ला शेख है हम मैं शॉपिंग करने जा रहा था शॉपिंग करने गया था फैमिली के लिए कपड़ा और मेरे हाथ में बच्ची थी पंजूमल पंजूमल के इधर हम मैं सीढ़ी से उतर रहा था तो लड़के लोग रास्ता छेक के खड़े हुए थे मैं उन लोग को बोला हटो तो उन लोग गाली वाली देने लगे और नहीं हटे और फिर मैं बोला मैं उन लोग को मना किया कि भाई गाली वाली क्यों दे रहा तो उन लोग आम के ऊपर सीधा आ गए और लड़के लोग को बुला के मेरे को खूब मारा किस चीज़ से मारा मेरे को पत्थर से मारा और गाड़ी मेरे ऊपर डाल दी थी शाइन क्यों मारा मैं क्या बोलते मैं उन लोग को इतना ही बोला कि सीढ़ी से हट जाओ तो उन लोग हटे नहीं और लगे गाली वाली देने तो उसी में मेरे को मारने वाले लग गए तो तो लोगों ने हमला किया छः सात लोग ने मठ मंदिर पर शिकायत की है शिकायत की है तो उन लोग ने बोला जाओ पहले सेंटर हॉस्पिटल इलाज चेकअप करवा लो तो सेंटर हॉस्पिटल ने कलवा लिख के दिया है अब हाँ मेरे जेब में ना पैसा था दस हज़ार रुपया वो भी उन लोग ने छीन लिया और मेरी बहन को भी छेड़ा उन लोग ने कौन थे वो लोग जानते हो आप उन लोगों को तो? हाँ एक का नाम कृष्णा है और बाक़ी लोग को मैं नहीं जानता अब अगर देखूंगा तो पहचान लूँगा क्या मांग करेंगे पुलिस प्रशासन से कि मुझे इंसाफ मिले और उनको सजा मिले मैं और मेरे दो लड़के और मेरी बड़ी लड़की हम लोग शॉपिंग करके निकल रहे थे तो एक दो लड़के वहाँ खड़े थे उसने उसमें से एक लड़का ना मेरी लड़की को हाथ लगाया तो मेरे लड़के ने देखा तो वो बोला ऐसा क्यों हाथ लगाया भाई सॉरी बोल और बात ख़त्म कर तो वो लड़के लोग बोले गाली देने लगे माँ बहन की और वो और लड़के बुलाए फ़ोन करके और दस आठ दस से आठ आठ या दस लड़के आए वहाँ पे और मेरे लड़के को दोनों को मारे और बड़े वाले को बहुत ज्यादा मारे इस चीज से मारे कितने लोग थे आठ से दस लोग थे सब मिलके मारे एक साथ में कब की घटना है कहा उनकी ये साढ़े नौ दस के बीच की घटना है दूध नाके और मठ मंदिर के बीच की घटना है ये, ये। दरमियान भर बाजार पेटे तो छेड़छाड़ मारहानी ची घटना घटने महिला सुरक्षित है का प्रश्न उपस्थित किया आकाशहाने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा